देश में किसानों की फसलों पर अब संकट के बादल मंडराने लगे हैं। हम ये इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जबलपुर के कई क्षेत्रों में भारी बारिश और ओलावृष्टि से किसानों की फसलें बर्बाद हो गई, जिससे किसानों को लाखों रुपए का नुकसान हो गया। वहीं किसानों ने मांग की है कि सरकार उचित मुआवजा दें और नुकसान की भरपाई करे। तो आप देख सकते हैं तस्वीरों में किस तरह से जबलपुर क्षेत्र में भारी बारिश और ओलावृष्टि हुई, जिस कारण से किसानों की फसलें बर्बाद हो गई। तो बड़ी खबर एक तरह से ये जबलपुर क्षेत्र में एक तरफ किसान परेशान हैं, दूसरी तरफ ओलावृष्टि की ये मार किसानों पर सीधे पड़ रही है, जिसके चलते किसानों ने अब सरकार से मुआवजे की मांग की है। जबलपुर के नेता कॉलोनी में दुकान में चोरी के मामले में पुलिस ने 2 आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। वहीं आरोपियों के पास से पुलिस ने लाखों रुपए के जेवरात जब्त किए हैं। पुलिस के मुताबिक आरोपी जेवरात को बेचने वाले थे, लेकिन उससे पहले ही आरोपियों को हिरासत में ले लिया गया। एक आधारताल थाना क्षेत्र के अंतर्गत चोरी हुई थी 14 मार्च को, जिसमें लगभग 30,000 रुपये के सोने चांदी के जवाहरात गए थे। उसके संबंध में पुलिस को मुखबिरों के द्वारा सूचना मिली और पुलिस ने तत्काल कार्रवाई करते हुए दोनों आरोपियों को, जिसमें से एक का नाम नफीस खान है और दूसरे का नाम शेख छोटू है, दोनों को गिरफ्तार किया गया है और माल बरामद करके उनको न्यायालय